ओनली एंड ओनली फैक्ट में आपका स्वागत है। सो गाइस, क्या आपको पता है कि हम उबासी क्यों लेते हैं? इसी का आंसर आज मैं देने वाला हूँ। सो गाइस, क्या आपको पता है कि जब हमारे मस्तिष्क में यानी कि हमारे दिमाग में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है तो ज़्यादा ऑक्सीजन लेने के लिए हमारा दिमाग हमें सिग्नल भेजता है और हम मगरमच्छ लगते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हो तो भाई साहब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हमारे 1000 सब्सक्राइबर बहुत ही जल्दी कंप्लीट होने वाली है। थैंक यू सो मच गाइज, लव यू ऑल, बाय बाय।